हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका मेरे इस चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस टैबलेट के बारे में, जिसका नाम है लीकफ टैबलेट। लीकफ टैबलेट लीफोर्ड हेल्थ केयर लिमिटेड का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। यह बहुत ही फेमस मेडिसिन है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं लीकफ टैबलेट के यूजेस, कॉम्पोजिशन, प्राइस, साइड इफ़ेक्ट की पूरी जानकारी। सबसे पहले बात करेंगे लीकफ टैबलेट के होने वाले यूजेस, बेनिफिट के बारे में। लीकफ टैबलेट सर्दी के मौसम में होने वाली खांसी, जुकाम, न्यूमोनिया, चेस्ट इन्फेक्शन, गले में कंजक्शन, गले में खराश होना, कोल्ड यानी कि जुकाम की समस्या होने पर, स्नीजिंग, छींके आने की समस्या होने पर, नाक बंद रहने की समस्या पर, इन सभी तरह की समस्याओं में आप लोग इस मेडिसिन का, इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेडिसिन आपकी चेस्ट की कंजक्शन को दूर करती है, गले की खराश को ख़त्म करती है और साथ ही साथ आपकी खांसी में भी आपको बहुत ही जल्दी आराम दिलाती है। जुकाम में इस्तेमाल की जाने वाली यह एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। दोस्तों, अगर आप जुकाम के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये मेडिसिन एक ही रात में आपके जुकाम को हमेशा के लिए ख़त्म कर देती है। अब हम बात करेंगे लीकफ टैबलेट के अंदर पड़े हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें डला हुआ है डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 मिलीग्राम में, फिनाइलफिनामिन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 5 मिलीग्राम में, क्लोरोफिनामिन मिलेट पड़ा हुआ है 2 मिलीग्राम में। ये सारे कंपोनेंट आपस में मिलकर चेस्ट में होने वाली कंजक्शन को ख़त्म करते हैं, साथ ही साथ खांसी और जुकाम में आपको बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाते हैं। आइए अब हम बात करते हैं इसकी कंपनी के बारे में। तो लीफोर्ड हेल्थ केयर कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। प्राइस की बात करें तो 25 रुपीज़ में आपको ये 10 टेबलेट्स कहीं से भी मिल जाएंगे, कहीं से भी आप इन्हें खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसकी एक्सपायरी के बारे में। तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। आइए दोस्तों, बात करते हैं अब हम इसके यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो लीकफ टैबलेट का इस्तेमाल आप दिन में 1 से 2 बार पानी के साथ यूज़ कर सकते हैं। बात करेंगे इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो एसिडिटी, नौसिया, लीवर इन्फेक्शन, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।